क्या हाल चल? आज था थोड़ा बाहर है। आज पौधों के हाल देख लो, पौधे गए बिल्कुल सूख, पौधे गए बिल्कुल सूख। अब देखते हैं पौधों में, तो पहले पानी डालते हैं और बाकी बताते हैं अभी और क्या क्या काम। आज बहुत गलत हो गया पौधों के साथ ना, गलत। कितना बच्चा घूम रहा है गाइस। अभी एक ना गली में कुत्ता घूम रहा है, जर्मन शेफर्ड। तो देखते हैं इसको, लपेटते क्या है और उससे को थोड़ा खेल खूल लेते हैं उसके साथ ना। है किसी का पालतू बच्चा। अभी दिखता है ना तो दोबारा दिखाते हैं। तो गली में गए, पता नहीं चलेगा यार वो, दिखता है दिखाते हैं। हो गई कल थोड़ी सुस्त, परसों थोड़ी सुस्त थी, आज होगी ओके एकदम। ये देखो सारी मस्ती में है ये। और थोड़ी ना हमारी वो नीली वाली कभी बीच में सुस्त हो जाती है। और एक बात और, इसने 3 अंडे दे दिए। देखो मटकी में दिख रहा है, मटकी में वो चलेगी। इसने 3 अंडे दे दिए वैसे ना। तो वो है तो और भी, पर अपन ना ये रोज का जो है अपना, ये थोड़े बहुत उड़ाते हैं। ये देखो मैं दिखाता हूँ, रुको। आओ दोबारा। देखो ये रे गाइस, अगर वीडियो में हल्के हल्के ही दिख रहे होंगे, बिल्कुल छोटे छोटे से चिड़िया उड़ रही है। कहाँ है ये ऊपर, ये अपने साथ 3 3 6 एक साथ दिख ही रहा होगा। ये रही चील, चील नहीं है अपनी, ये तो ऐसी उड़ रही है। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.